हाय फ्रेंड, लैपटॉप एरोर में स्वागत है। आज एक नया केस स्टडी करेंगे। ये है HP का एक लैपटॉप है। इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा है आप देख सकते हो। यहाँ पे मैंने स्टार्ट का जो बटन है वो प्रेस नहीं अभी किया। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ऑटोमेटिक प्रेस हो रहा है। ठीक है, मैं जितना भी कर रहा हूँ अब एक और बंद कर दे रहा हूँ, कुछ देर में फिर आ जाएगा। ठीक है, तो मैं पूरा डिलीट कर दिया। अभी कुछ देर में फिर से चला गया। देखिए प्रेस कर रहा हूँ, स्टार्ट प्रेस कर रहा हूँ, कुछ नहीं आ रहा है। नाम लॉक भी कर रहा हूँ, कुछ प्रेस कर नहीं कर रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, ये तो कर रहा है। ठीक है, लेकिन बीच बीच में जो है स्टार्ट वो काम नहीं कर रहा है। तो ऑटोमेटिक स्टार्ट का जो प्रेस है बटन वो ऑटोमेटिक आ रहा है। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या क्या करना चाहिए। देखिए अब तो नहीं हो रहा है। ठीक है, कब आएगा पता नहीं, लेकिन आएगा। और जब आता है देखिए फिर से आ गया। अभी देखिए प्रेस नहीं किया, कोई भी कीबोर्ड में प्रेस नहीं किया है अभी, लेकिन कीबोर्ड में ऑटोमेटिक प्रेस हो रहा है। ठीक है, फिर से मैं डिलीट कर दे रहा हूँ, फिर से आ जाएगा। देखिए फिर से आ गया। तो प्रॉब्लम आप लोग को समझ में आ गया है। तो इसका जो दिक्कत है, स्टार्ट वाला बटन में कुछ दिक्कत है, इसलिए ये आ रहा है। इसमें जो एक प्रॉब्लम होता है, अगर कीबोर्ड में कोई भी बटन शॉर्ट होता है तो आप नॉर्मली जो काम करेंगे ना, कोई भी काम नॉर्मली, तो देखिए अभी इसका कीबोर्ड में शॉर्ट नहीं है। ठीक है, कीबोर्ड में शॉर्ट नहीं है अभी। तो जब भी शॉर्ट होगा, इसमें जो कभी भी आप राइट क्लिक करोगे, ये कुछ भी काम नहीं करने देगा ये लैपटॉप। ठीक है, जब तक ये जो स्टार्ट बटन जो शॉर्ट है, ये जब तक ये शॉर्ट नहीं हटता है तो ये लैपटॉप में कुछ काम नहीं करने देगा। तो हम इस जो कीबोर्ड है पूरे तरीके से हमको चेंज करना है। पहले एक बार वॉश करके देखेंगे, वॉश करके नहीं होगा तो हमको कीबोर्ड चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, हाय। तो मैंने तो कीबोर्ड पूरा खोल दिया हूँ और कस्टमर ने कहा कीबोर्ड को चेंज करने को लिए, तो मैंने वॉश किया तो को भी कीबोर्ड का सेम प्रॉब्लम ही था। अभी मैंने पूरा जो ऊपर वाला जो बॉडी है टच वाला मैंने रिमूव कर दिया हूँ। और देख सकते हो कि क्या कंडीशन में है। ठीक है, तो आप देख सकते हो पूरा धूल मिट्टी लगा है। ठीक है, तो इसको साफ़ करूँगा और कीबोर्ड कैसे हो चेंज करेंगे वो दिखाएंगे, और इसका भी सॉल्यूशन करूँगा। ठीक है, तो ऐसा टाइप का क्या प्रॉब्लम होता है वो भी चेक करेंगे। तो जो है लैपटॉप पूरा क्लीन करेंगे, वो वॉश करेंगे। तो चलो देखते हैं कैसे वॉश करते हैं लैपटॉप और कैसे क्लीन करते हैं। ठीक है, तो वॉश करने के लिए थोड़ा एक छोटा सा ब्रश रखना चाहिए। तो धीरे धीरे से ये जो पूरा लैपटॉप है, जो भी है धूल मिट्टी वगैरह नेट वगैरह मतलब तो पूरा क्लीन करना है। ठीक है, ज़्यादा डीप क्लीन नहीं करना है, क्योंकि ये जो लैपटॉप का बोर्ड होता है थोड़ा छोटा कंपोनेंट होता है। अगर उखड़ गया या रिमूव हो गया तो लैपटॉप ऑन करने में दिक्कत हो जाता है। तो नॉर्मली जितना हो सकते हैं सावधानी से तो क्लीन करना पड़ेगा। ठीक है, देखिए लैपटॉप का जो हिंज वगैरह है वो भी टूटा वगैरह है। तो धीरे धीरे से चेक करना पड़ता है। ठीक है, तो कैसे कैसे धूल मिट्टी है आप देख सकते हो, बहुत सारे धूल मिट्टी हैं। नहीं तो 1 महीने में इसका डेट कंडीशन में होना कंफर्म था। ठीक है, ऐसा धूल मिट्टी था। तो
चलो देखते हैं कैसे वॉशिंग करते हैं उनको। पूरा क्लीन कर लेंगे एक चकाचक। और लैपटॉप वॉश करने के लिए छोटा सा ही ब्रश यूज़ करना है। जहाँ पे छोटे छोटे जगह होती है वहाँ पे ब्रश नहीं जाता है। ठीक है, ठीक है। और धूल मिट्टी से लैपटॉप वगैरह जो होता है, जो शॉर्टिंग केस होता है, तो धूल मिट्टी से ही होता है। तो देखिए ये नॉर्मली जो लैपटॉप का धूल मिट्टी है क्लीन हो गया। ठीक है, तो नॉर्मली जो है थोड़ा क्लीन हो गया है। ठीक है, अब इसको हम असेंबलिंग करते हैं। ठीक है, तो कैसे लगाते हैं, पूरा असेंबलिंग भी कर देंगे इसका। पूरा लॉक है, लॉक को पूरी तरीके से लगाना पड़ा। डिस्प्ले भी धूल मिट्टी लगा है, तो देखिए पूरा क्लीन हो गया। ठीक है, यहाँ पे जो है तो इसको लगा देंगे अभी। और इससे पहले हमको चेक करना है कि लैपटॉप ऑन है कि नहीं। कई बार क्या होता है कि वो बोर्ड क्लीन करने से कोई कंपोनेंट वगैरह छूट जाता है, तो ऑन होने में थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है। तो हमने चेक करेंगे, पहले चेक कर लेंगे इसको, चेक करके फिर पूरे तरीके से लगाएंगे। हमको जो करना है इसका डीसी लगाएंगे, डीसी लगा के टेस्ट करेंगे। देखिए डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आ गया मतलब ठीक है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। अभी आपका जो यहाँ पे थोड़ा स्क्रू है, देखिए यहाँ पे भी धूल मिट्टी है। यहाँ पे छोटा छोटा लंबा लंबा दो स्क्रू है। अब लगाएंगे इसका डीवीडी राइटर। ठीक है, तो डीवीडी राइटर तो ये है इसका डीवीडी राइटर और बैटरी। तो पहले जो है डीवीडी को क्लीन कर लेंगे। थोड़ा सा फास्ट करना पड़ेगा, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा। डीवीडी राइटर को जो है ऐसे डाल देना है, फिर ये वाला जो स्क्रू है इसको लगाना पड़ेगा। तो स्क्रू जो लगाने के लिए जरूरत पड़ता है, तो हमने लगा दिया इसको। अब जो नया वाला कीबोर्ड है, ये वाला है पुराना कीबोर्ड जिसमें दिक्कत है। ये वाला पिन दिक्कत है क्योंकि बीच बीच में ये दबा रहता है और स्टार्ट लिखा आ जाता है, ऑटोमेटिक आ रहा है। लैपटॉप पूरा हैंग हो रहा है। ठीक है, काम करने नहीं दे रहा है। ठीक है, और ये वाला नया कीबोर्ड है। ठीक है, सेम मॉडल का ही है। तो
तो ये वाला इसको हम लगाएंगे और फिर टेस्ट करेंगे। ठीक है, ये चकाचक लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि कंपनी अभी इसको निकाला है फैक्ट्री से। ठीक है, तो हमको जो करना है इसको चेंज कर देना। ये कीबोर्ड का पैकिंग सील रहता है, सील पैक, तो इसको हम रिमूव करेंगे अभी। देखिए तो रिमूव हो गया है अभी। ठीक है, अब इसको हम लगाएंगे। अब इसको पूरी तरीके से चेक करूँगा कि कीबोर्ड सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। तो चेक करने के लिए फिर डीसी लगाना पड़ेगा। डीसी को हम ऑन कर लेते हैं। अब पावर बटन ऑन किया, देखिए ऑन हुआ। अब वो टाइप जो पुराना वाला कीबोर्ड में दिक्कत आ रहा है, थोड़ा हैंग कर रहा है, स्लो भी था, प्रॉब्लम बहुत सारे प्रॉब्लम आ रहा है। तो नया कीबोर्ड में अगर ये सही है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा और फास्ट भी चलेगा, हैंगिंग नहीं आएगा, क्योंकि वो वाला कीबोर्ड का स्टार्ट बटन जो है वो शॉर्टिंग था और इसमें नहीं होगा क्योंकि ये नया वाला है। ठीक है, फिर चेक कर लेंगे कोई दिक्कत आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पूरा जो बटन है पूरा बटन चेक कर लेंगे। तो लैपटॉप का जो कीबोर्ड है उसका चेकिंग सिस्टम भी हम चेक कर लेंगे यहाँ पे कि कैसे चेक करते हैं नया कीबोर्ड। हाँ, जो कहाँ टच का दिक्कत भी आ रहा था, देखिए अब ऑन, तब ये ऑन नहीं हो रहा था और अभी वन टच में ही ऑन हो गया। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हो ऑन हो रहा है, कोई रिफ्रेश भी हो रहा है, तब नहीं हो रहा था जब वो ख़राब वाला कीबोर्ड लगा था इसमें। तो अब जो करूँगा कीबोर्ड चेकिंग करूँगा। ठीक है, तो कीबोर्ड चेक करने के लिए हमको यहाँ पे सर्चिंग पे जाएंगे और यहाँ पे नोटपैड लिखेंगे NOT आया, देखिए यहाँ पे नोटपैड आ गया है। तो इसके पे डबल क्लिक करूँगा, तब डबल क्लिक नहीं हो रहा था। ठीक है, अब हो रहा है। तो प्रॉब्लम जो है कीबोर्ड का ही दिक्कत था। अब जो सीरियल नंबर से चेक करेंगे QWERTYUIOP/ASDFGHJKL ZXC। तो ज़्यादातर प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि नया वाला तो मेरा एक्सपीरियंस है, 10 साल का एक्सपीरियंस है कि नया कीबोर्ड ज़्यादातर प्रॉब्लम नहीं होता है, सब लोग ही जानता है। ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है इसमें, 100% ओके कंडीशन में। अब इसको बंद करूँगा। ठीक है, तो स्टार वाला, ठीक है स्टार वाला चेक कर लेता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत अभी नहीं है। तो हम अभी बंद कर देंगे लैपटॉप को, पूरा असेंबलिंग कर लेंगे। चलो हम लैपटॉप को शट डाउन करेंगे, बैटरी लगाना है, पीछे भी स्क्रू है, सबको लगाना पड़ेगा, तो फर्स्ट असेंबलिंग करना पड़ेगा वही। ठीक है, तो लैपटॉप बंद नहीं हुआ तो यहाँ पे एम्पियर जो है एम्पियर गुल हो जाएगा, थोड़ा सा कम हो जाएगा, चला जाएगा एम्पियर जो है। यहाँ पे 400 पे आ रहा है, थोड़ा इंग्लिश 8 वगैरह है तो टाइम लगता है वहाँ पर। ठीक है, बंद हो गया, देखिए। तो मैं स्विच को बंद कर दिया और इसको फिट करूँगा। पूरा जो लॉक है पूरा लॉक को लगाना पड़ेगा, नहीं तो उखड़ा होगा। ठीक है, तो चमाचम चमका ऐसा लग रहा है कि वो फुल नया कंडीशन का हो गया है।
ठीक है, तो अभी मैं इसको बंद कर दूंगा। जितने सारे स्क्रू है स्क्रू को हम लगा देंगे। क्या है सारे स्क्रू, ठीक है, तो यहाँ पे रख देंगे अभी पूरा स्क्रू, ठीक है। तो यहाँ पे जो है लगा देंगे अभी। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको जो रबर है हम रबर को लगा देंगे। और यहाँ पे बैटरी के अंदर थोड़ा धूल मिट्टी जम जाता है, तो इसको हम भी क्लीन कर लेंगे। तो यहाँ पे पूरा स्क्रू लगा देंगे क्विकली, क्योंकि এই দিকটা ওখানে একটা জ্যাক খারাপ আছে, ওটা লাগানো যাবে? না জ্যাক খারাপ আছে, সাইডে একটা জ্যাক খারাপ আছে, ওটা না চওড়াটা। না এদিকে তিনটের মধ্যে একটা ওই মাঝখানে একটা কোনো কাজ করে না, ওটা কি জ্যাক? ওটা চেঞ্জ করতে হবে। মাঝখানে একটা लेंथ तो जितना जल्दी हो सके हम लगा देंगे भी। तो लैपटॉप तो पूरा क्लीन हो गया और कीबोर्ड भी नया लगाएंगे। फिर से चेक करेंगे कि सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। जितने सारी स्क्रू है सही से लगा देंगे। लगा देंगे। जितने सारे देखिए यहाँ पे तो ये टूटा है, तो नहीं होगा। सब स्क्रू जो है लगा दिया। तो हम चेक करेंगे, मैं इसको चेक करूँगा अच्छी से, ठीक है, कि नया कीबोर्ड है वो सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो लगा है थोड़ा सा टूटा है, सावधानी से खोलना पड़ेगा नहीं तो टूट सकता है। चार्ज खड़ा कर देना है। देखिए डिस्प्ले भी आ गया है। प्लास्टिक की कवर लगा है, ওটা লাগানো যাবে না? না কিবোর্ডে ধুলোবালি নাড়ু করে লাগিয়ে तो तब जो हैगिंग प्रॉब्लम आ रहा है तो वो भी नहीं आ रहा है और कीबोर्ड तो प्रेस चेक कर लिया है, ठीक है। तो एक बार इंटरनेट लगा के फिर से एक बार चेक करना है सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो डिस्प्ले तो ऑन हो गया है, अब चेक करना है कि सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो वाईफाई यहाँ पे बंद है, हम इसको ऑन करूँगा अभी और इसका इंटरनेट कनेक्शन करके इसको चेक करूँगा। तो यहाँ पे इंटरनेट लगा के जो लैपटॉप का जो स्पीड होता है वो सही से दिखने को मिलता है कि सही से दे रहा है कि नहीं दे रहा है, और टाइपिंग भी टेस्टिंग हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है।
तो थोड़ा यूट्यूब चेक कर लेता हूँ। तो मेरा चैनल है, आवाज आ गया ना, इसमें साउंड वगैरह जो है सब चेक कर लेंगे भी। साउंड मस्त चल रहा है। तो सही चल रहा है, थोड़ा सा कीबोर्ड भी चेक कर लेंगे। तो नॉर्मली ये पूरा सही लग रहा है, ठीक है। अब देख सकते हो कीबोर्ड तो चेंज हो गया, नया कीबोर्ड लगाया। पुराना वाला कीबोर्ड जो है ए वाला है, और नया कीबोर्ड मैंने इसको लगा दिया। कि स्पीकर भी चेक कर लिया है, और कीबोर्ड का जो बटन होता है वो यूट्यूब में भी चेक कर लिया है, नॉर्मल भी चेक कर लिया है। तो इसमें कोई दिक्कत अभी तक तो नहीं है, ठीक है। तो लैपटॉप जो अभी बंद कर दूंगा अभी, ठीक है। तो इसलिए जो करना है, तो इसका जो प्रॉब्लम है पूरा तरीके से सॉल्यूशन हो गया। मेरा यूट्यूब चैनल देखने के लिए धन्यवाद। ओके, थैंक यू।